दोस्तों ये है Oppo F21 Pro 4G वेरिएंट। ब्यूटीफुल फ़ोन है। इस फ़ोन के साथ आपको सिंगल एक स्पीकर देखने के लिए मिलता है, वो भी मोनो स्पीकर है। जी हाँ दोस्तों, आपको डुअल स्टीरियो स्पीकर का सपोर्ट इधर देखने के लिए नहीं मिलता। दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर मैं दिखाऊंगा इस फ़ोन का एक कॉम्प्लीट साउंड टेस्ट और स्पीकर का क्वालिटी आपको इस फ़ोन के अंदर कैसा देखने के लिए मिल रहा है। दोस्तों वीडियो को अंत तक देखना और इस तरह का वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि हमारा चैनल पर इस फ़ोन का एक कॉम्प्लीट वीडियो भी है, इसका रिव्यू वीडियो है और उसका साथ आपको कैमरा टेस्ट का वीडियो और माइक्रोस्कोप जो लेंस है इसका वीडियो भी देखने के लिए मिल जाएगा। इस फोन का साउंड का क्वालिटी हमको ठीक ठाक लगा है, एवरेज क्वालिटी का साउंड है। डुअल स्टीरियो स्पीकर का ऑप्शन भी नहीं है, सिंगल स्टीरियो स्पीकर का भी ऑप्शन नहीं है। वन एंड ओनली सिंगल स्पीकर है, वो भी मोनो स्पीकर है। बट इस प्राइस रेंज में मतलब 22,000 इस रेंज में मार्केट में आपको डुअल स्टीरियो स्पीकर का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। दोस्तों आपको कैसा साउंड लगा है कमेंट सेक्शन पर कमेंट करके हमको बोलिए। इसका फुल रिव्यू जल्दी आने वाला है और इसका इनिशियल एक रिव्यू है और उसका साथ इसका कैमरा का टेस्ट का रिव्यू भी आपको चैनल पर देखने के लिए मिल जाएगा। वो वाला वीडियो वॉच कर लीजिए।